Hi guys, welcome to my YouTube channel. Today I am going for साउंड टेस्ट ऑफ दिस प्रोडक्ट। मैंने इसको एक दिन परचेस किया है और अभी इसका साउंड टेस्ट करने वाला हूँ, सो स्टे ट्यून्ड। तो इसको पेयर करने के लिए आपको पहले एंड्रॉयड डिवाइस का और आईफोन होने से भी iOS से आप इसको पेयर कर सकते हैं। फ़िलहाल मेरे पास तो एंड्रॉयड ही है, तो ये ब्लूटूथ का ऑप्शन ब्लूटूथ ऑन कर लीजिएगा। बाद में अभी इसका भी एक पेयरिंग ऑप्शन है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखिए, तो आप इसको सिर्फ सिंपली होल्ड करके रखिए 3-4 सेकंड तक। अभी ब्लिंक कर रहा है, तो मतलब ये अभी पेयरिंग में है। ये अभी डिवाइस किसी को पेयर होने के लिए सर्च कर रहा है, ये डिवाइस सर्च कर रहा है। तो हम यहाँ से भी सर्च करते हैं। देखिए, सर्च करते ही निकल आया, ये देखिए XRS XP12। तो फटाफट से इसको पेयरिंग कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं, ये पेयरिंग का ट्यून बज गया है। तो चलिए अभी इसका रिव्यू करते हैं, इसका साउंड टेस्ट करते हैं। साउंड टेस्ट करने के लिए मैं अभी यहाँ से एक गाना बजाऊँगा, तो सुनिए। ये वाला गाना जो कि बहुत पॉपुलर है, ये वाला नहीं, ये वाला गाना बहुत पॉपुलर है, तो इसको प्ले करते हैं। तो सुनिए आप ये गाना। थोड़ा नेट का इशू है। हो गया। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. तो आप सभी लोग ने देख चुका है कि इसका साउंड मुझे तो बहुत अच्छा ही लगा। इसका साउंड, इसका प्राइस के हिसाब से तो बहुत तगड़ा साउंड है। आपको सबवूफर का भी ज़रूरत नहीं है। तो फिलहाल आपको कैसा लगा, प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। थैंक यू। होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। थैंक्स।